हेलो गाइज, वेलकम टू आवर चैनल बुम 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 सस्ता ब्लॉगर। तो क्या मना छो सब भाई। तो आज हमारे साथ फिर से विष्णु। हेलो गाइस। तो भाई आज कहाँ जाएंगे? आज पलासकोला वाटरफॉल जाएंगे। तो वहाँ पर एक वाटरफॉल है तो उसको दिखाएंगे। पहले वाले जहाँ पे हॉर्न ब्लॉक किया था, हॉर्न रिएक्शन, वहीं पे जाएंगे फिर से। वहीं पे ये है पलासकोला। तो भाई वहाँ पे लोग मारेंगे तो नहीं पहले बार के वीडियो के लिए? नहीं मारेंगे तो नहीं, देखते हैं। चलो जाके देखते हैं। अभी हम आए शमशान काली घाट पे यहाँ पे। तो देख लो आप लोग, बैक कैमरा से दिखाते हैं। तो चलो जाते हैं, दिखाते हैं। तो अभी हम निकल चुके हैं शमशान काली घाट से यहाँ पे। तो आगे का रास्ता आपको दिखा दे। ओके, नजरें बनाए रखो हमारे साथ। तो चलो दिखाते हैं। पहुंच चुके हैं यहाँ पे। देखो चलो नीचे जाके दिखाएंगे। ये रहा वाटरफॉल। ज़्यादा बड़ा नहीं है पर अच्छा है। ये रास्ता है यहाँ का। चलो नीचे जाके दिखाते हैं। ये देखो वाटरफॉल सामने से।
यार यहाँ पे पिकनिक बड़ा अच्छा होगा। ये रहा पुल। तो भाई हम कहाँ पे आके बैठे हैं देखो एक बार। यार तगड़ा है यहाँ। यार यहाँ पे पिकनिक जो होगा ना मज़ा आ जाएगा। नहीं तो बहुत ही अच्छा है, आप लोग देखेंगे ब्लॉग में तो बहुत ही अच्छा लगेगा। ये फेमस नहीं है पर इसको फेमस बनाएंगे हम लोग, ओके। चारों तरफ फैला देंगे इसे। यार पिकनिक में आना यहाँ पे यार मज़ा आ जाएगा। कभी टाइम निकाल के आना यहाँ पे। शानदार प्लेस है यार, शानदार। यहाँ पे बैठे रहने का मज़ा ही कुछ और है। तो आप लोग शॉर्ट देखो तब तक और लाइक शेयर सब्सक्राइब, ओके। तो भाई यहाँ पे आके जो मज़ा आया ना क्या बताऊँ। पूरा नेचुरल ब्यूटी यहाँ का जो अच्छा है ना। विष्णु कुछ बोल। यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्लेस है, बहुत ही पीसफुल प्लेस है, यह एरिया है। और यहाँ का पानी जो तेज है ना क्या बताऊँ। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में। तब तक के लिए गुड बाय। गुड बाय ब्रो। सब्सक्राइब करना प्लीज़। ओके तो चलो मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में। बाय बाय। पूछा गया था x²/y/z। तो ऐसे सवालों को करने के लिए देखिए, एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, लाइक और शेयर ठोक दीजिए।